हेलो एवरीवन, ऑन 31 दिसंबर 2019 द फर्स्ट केस ऑफ कोविड-19 वॉज फाउंड एंड दैट वॉज फाउंड इन वुहान विच इज़ इन चाइना। स्लोली द केसेज स्टार्टेड राइजिंग, द वायरस स्टार्टेड स्प्रेडिंग फ्रॉम कंट्री टू कंट्री एंड इवेंचुअली ऑन 27th of January 2020 द फर्स्ट केस ऑफ कोविड-19 वॉज फाउंड इन इंडिया एंड दैट वॉज इन केरला। नाउ नो वन थॉट ऑन दैट डे दैट दिस वायरस इज गोइंग टू क्रिएट सो मच ऑफ ट्रबल and that no one thought that students are going to learn online from home and teachers are going to teach online. But that happens in March. In March, the lockdown period started and eventually the schools were shutted down and the students were, they had no option than just to study from home. And the teachers also started teaching them online. Today here on the, in the first podcast of our year, we are having few students who experienced this online learning from their home. And they had an experience of doing this. So we'll have a talk with the students here. We are having 4 students. Let's start with their introduction. Myself, Bhumika Patil, and I'm a science student, choose biology, and I really like to write something on some topics and write various poems on various topics. Okay. Thank you, Bhumika. By the way, I would like to tell something about Bhumika, that her handwriting is very, very nice. I will also share her handwriting in this video so that viewers can see and they will be amazed by her beautiful handwriting. My name is Ansh Tiwari and I had choose biofield of science stream, and my hobby is writing, singing and reading. I would also like to share something about Ansh, that he is very good in singing as well as in doing painting. He have made so many beautiful paintings, and I will also share one of his painting in his video. Hello, my name is Patel Kush. I was choosing commerce stream after 10th, and my hobby is to read books like Granthas and all. Thank you. Myself Himanshu Teli, and I am studying in 11th standard. And I have choose science stream with maths, and my hobby is editing and creating videos. Alright, I would also like to share something about Himanshu. He is a good videographer and also he is a good video editor. I will also share the link of his video editing in this video's description. So I will request everyone to just check out his video editing. So here the introduction is done of the students. So now we will have a talk with them. Okay. So let's start our podcast with some questions here with the students. So Bhumika, this is my first question to you, and the question is that if you want to describe the pandemic in one sentence, how will you describe it? Being a student, I will describe it as the unexpected way of learning, because kabhi hum log ne aisa expect nahi kiya tha ki school will be closed and we'll sit at home and study on the phone. जो मम्मी पहले बोलती थी फोन रखो पढ़ाई करने बैठो, अभी वही मम्मी बोलती है फोन लो पढ़ाई करो। अच्छा, सो इट वाज अ वेरी अनएक्सपेक्टेड एक्सपीरियंस। ओके ऑलराइट, सो इट वाज एक्चुअली एन अनएक्सपेक्टेड वे ऑफ लर्निंग अकॉर्डिंग टू भूमिका, बिकॉज ऑब्वियसली हर घर में ये होता है कि पेरेंट्स एक टाइम पे बोलते थे कि फ़ोन मत यूज़ करो, पढ़ाई करो, फ़ोन रख दो, बट आज वही पेरेंट्स आप लोगों को बोलते हैं कि पढ़ लो, एंड दैट इज यू हैव नो ऑप्शन दैट टू लर्न फ्रॉम ऑनलाइन थ्रू मोबाइल फोन। माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू अंश, एंड द क्वेश्चन इज अंश दैट यू एक्सपीरियंस बोथ द मोड ऑफ लर्निंग, दैट इज ऑनलाइन लर्निंग एज वेल एज ऑफलाइन लर्निंग। नाउ वॉट इज द मेजर डिफरेंसेज यू फेस्ड वाइल लर्निंग इन बोथ द मोड, ऑनलाइन एज वेल एज ऑफलाइन? क्या मेजर डिफरेंस आपने देखा? जो मेजर डिफरेंस था वो मैंने फेस किया, जैसे कि एटमोसफियर, स्कूल का जो एटमॉस्फेयर है पढ़ने का वो बहुत अलग है और घर पे बहुत अलग है, क्योंकि घर पे मतलब यहाँ पे कुकिंग हो रही है तो जॉब सब मतलब साउंड आता रहता है तो उससे अच्छे से हो नहीं पाता, और दूसरा टीचर से हम अच्छे से इंटरेक्ट नहीं कर सकते। जैसे स्कूल में तो हम टीचर को तुरंत पूछ सकते हैं उस बीच में, पर अगर टीचर पढ़ा रही फिर हमें मैसेज टाइप करना है, फिर बहुत होते हैं। ओके, सो जो आपने डिफ़िकल्टीज फेस किए वो फर्स्ट ऑफ ऑल इज़ द सब ने ये फेस किया, दैट इज़ एटमॉस्फेयर इज़ नॉट सेम। यस, क्योंकि स्कूल में एक अलग ही एटमॉस्फेयर था, सब लोग पढ़ने के लिए वहाँ पे बैठे होते, बट घर में जो होता है कि कुछ लोग पढ़ रहे हैं तो कुछ लोग खाना बना रहे हैं, कुछ लोग झाड़ू कर रहे हैं तो पंखा बंद हो रहा है, एंड सो ऑन, तो वहाँ पर डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा होने वाला है।
एज वेल एज यू आर सेइंग दैट कि यू हैव टू टाइप द मैसेज एंड दैट टाइपिंग मैसेज इज एक्चुअली ए टास्क विच इज क्रिएटिंग ए डिस्टर्बेंस. आप लिखते लिखते फिर से टाइप कर रहे हो और आंसर दे रहे हो तो एक डिस्टर्बेंस. कुछ बाकी रह गया तो अपने फ्रेंड से भी स्कूल में मांग सकते हैं पर ऑनलाइन में. ओके यस, कुछ बाकी हो तो आप कम्युनिकेट कर सकते हो मोस्ट ऑफ वो भी लाइव अपने फ्रेंड्स के साथ और उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन कर सकते हो, बट ये सब कुछ ऑनलाइन में होगा. ओके थैंक यू वंश. माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ टू कोश. द क्वेश्चन इज दैट व्हाट डू यू थिंक इज द मेजर डिस्ट्रैक्शंस दैट द करंट स्टूडेंट आर फेसिंग, लाइक व्हाट इज द करंट सिनेरियो इज एंड अकॉर्डिंग टू दिस जो मेजर डिस्ट्रैक्शंस आज के स्टूडेंट फेस कर रहे जो जिसकी वजह से स्टूडेंट्स जो है अपने करियर पे अपने स्टडी पे फोकस नहीं कर पा रहे, क्या है ऐसे डिस्ट्रैक्शंस अकॉर्डिंग टू यू कोश. आप अपने खुद के डिस्ट्रैक्शंस भी शेयर कर सकते हो या फिर आपके फ्रेंड सर्कल्स में कोई है जो डिस्ट्रैक्ट हो रहा है स्टडी से और कुछ एक्स वाई जेड कर रहा है जो उसके लिए अच्छा नहीं है फ्यूचर में. मैं सोचता हूँ कि मोबाइल एक डिस्ट्रैक्शन है सपोज़, कि मोबाइल की वजह से बच्चे लोग को पढ़ने में फोकस नहीं हो पाता. अगर पढ़ने बैठे भी तो माइंड में मोबाइल के थॉट्स चल रहे होते हैं कि मेरा फेसबुक पे कितने लाइक मिले हैं, इंस्टाग्राम पे कितने लाइक मिले हैं. ओके एक एग्जांपल दे रहा हूँ. अकॉर्डिंग टू यू क्या और भी कोई डिस्ट्रैक्शंस है या फिर मोबाइल के रिलेटेड ही डिस्ट्रैक्शंस के बारे में आप कुछ कहना चाहोगे? मेजर डिस्ट्रैक्शन इज ऑल सोशल मीडिया, ऑल वेयर लाइव क्लासेस आर ऑन एंड सम स्टूडेंट आर डूइंग सोशल मीडिया ऑन देयर अनदर फोन. माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज फॉर हिमांशु एंड हिमांशु द क्वेश्चन इज दैट लास्ट ईयर यू हैव एक्सपीरियंस्ड ऑनलाइन लर्निंग. ओके now suppose this online learning is going to continue for a long time of period, this is not just temporary, in future also if this online learning is going to be continued, so as a student what changes you would like to make in this system for effective learning so that the hard work which teachers are doing to teach that is used somewhere, the students will learn something, so how will you, what will you change in the system so that the students learn in an effective way? Yes, as we started initially, you were posting video on YouTube and then you used to share link. That was kind of some boring and we would like... Interaction was not there. Interaction was not there. Interaction you were just watching and yes, there was no reply from replying, me. Yes. Okay. We were not able to focus on that and ऑनलाइन वे में क्या है कि अभी एग्ज़ाम होते हैं तब स्टूडेंट्स के ऊपर इतना मतलब प्रेशर नहीं होता, वो सोचते हैं कि अभी ऑनलाइन एग्ज़ाम है तो ऐसे ही पास कर देंगे, क्या है कॉपी कर लेंगे. हाँ तो हो जाता है ऐसा, करते थे सब करते. ओके एक कॉमन सा ये है थोड़ा बहुत तो लास्ट में एक मार्क्स का बाकी है तो चलना थोड़ा देख लेता हूँ गूगल पे कर लेता हूँ. तो इसके लिए ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स भी हैं जो ऐसा आई ट्रैकिंग करते हैं, मतलब अपनी आईज़ को देखते हैं कि वो कहाँ जा रही है, ऐसा आजू बाजू तो नहीं जा रही कैमरा में, ऐसा फ़ोन में भी है ऐसे बहुत सारे, तो उसके लिए मतलब वो यूज़ होने चाहिए ताकि एग्ज़ाम के टाइम पे मतलब स्टूडेंट्स कहीं और देखे तो टीचर्स को पता चल जाए वहाँ पे, तो वो भी है. तो वो अगर वैसा होगा तो स्टूडेंट्स कॉपी नहीं कर पाएंगे और उनके ऊपर प्रेशर रहेगा कि मतलब मेरे को ही करना है ऐसा, कॉपी नहीं कर सकते तो वो फिर सीरियसली स्टडी करेंगे. ओके सो सबसे पहला मतलब आपका ये है कहना कि जो ऑप्शन से स्टूडेंट को कॉपी करने के वो सबसे पहले मिनिमाइज कर दे कि किसी भी वजह से वो कॉपी ना कर सके. हाँ. तो बच्चे ऑनलाइन में इज स्टडी करेंगे सीरियसली. ओके एनीथिंग एल्स? एंड नेटवर्क प्रॉब्लम इज द मेन प्रॉब्लम फॉर लाइव क्लासेस, लाइक समवेयर इन विलेज टाइप एरियाज देर वॉज नेटवर्क वॉज नॉट अवेलेबल एंड वी हैड टू गो एट सम प्लेस टू फाइंड नेटवर्क एंड दैट्स द मेन चेंज दैट वी हैड टू डू फॉर लाइव क्लासेस एंड ओके तो एक्चुअली लास्ट ईयर ये पैंडमिक आया और ये सब कुछ सबके लिए नया था, टीचर के लिए इट वॉज डिफिकल्ट टू टीच एंड फॉर स्टूडेंट इट वॉज डिफिकल्ट टू एक्सेप्ट. ओके फॉर टीचर्स इट वॉज एन एंटायर न्यू सिस्टम टू टीच ऑनलाइन, बट द मटेरियल्स वर सेम, द सेम थिंग दे आर टीचिंग टू द स्टूडेंट्स विच दे आर टीचिंग फ्रॉम मैनी ईयर्स, बट फॉर स्टूडेंट इट वॉज वेरी डिफिकल्ट बिकॉज द सिस्टम वॉज न्यू एज वेल एज द मटेरियल दैट दे आर गोइंग टू लर्न वॉज न्यू, बोथ द थिंग्स वर न्यू, सो कंपैरेटिवली इट वॉज वेरी डिफिकल्ट टास्क फॉर स्टूडेंट्स. ओके बट जैसे जैसे हमने स्टार्ट किया हर एक पॉइंट में हम सीखते गए कुछ ना कुछ और उस पर करेक्शन करते करते हम हर दिन अपने आप को करेक्ट कर रहे हैं. सो होपफुली हम इस फील्ड में थोड़ा और करेक्शन करते करते जो बेस्ट वे है वहाँ तक पहुँच जाएगी. ओके माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ टू कुश, वॉट इज़ योर ओपिनियन अबाउट गेटिंग फोन एट अर्ली एज? What do you think that is it a good idea to give mobile phone
at early age around 13-14 years. Is it okay for you? Are there some benefits of that? Are there some negative points, the negativities? Jo bhi aapka opinion hai, what would you like to say about the thing that getting phone at early age? No, that's not the good idea. I was give my example. My marks was better at 9th, 8th, but in 10th, I was on social media. Because of that, I don't ज़्यादा ध्यान नहीं दे पाते थे उसकी वजह से, और फिर नोटिफिकेशन बार बार पढ़ते समय वो उसकी वजह से, और गेम्स में ज़्यादा ध्यान लगा रहता था. पढ़ाई करते तो फिर ऐसे पढ़ाई करते वक्त भी गेम्स का ही वो माइंड में आता रहता था कि गेम खेलनी है ऐसा. तो एट अर्ली एज फोन विल नॉट बेनिफिट टू स्टूडेंट फॉर फ्रॉम माई ओपिनियन. ओके यस, आज की जनरेशन में अगर हम सोशल मीडिया पे भी जाते तो आजकल बहुत गेम का ट्रेंडिंग हो रहा है. ओके, मैं भी देखता हूँ मेरे यूट्यूब के वीडियोस पे जो भी स्टूडेंट्स कमेंट करते हैं उनका यूट्यूब का चैनल है अबाउट समथिंग गेमिंग, ये गेमिंग वो गेमिंग. सो मैं देख रहा हूँ कि जो स्टूडेंट अच्छे कर रहे स्टडी में वो भी गेमिंग के लिए क्रेज है उनके अंदर, और जो पुअर परफॉर्म कर रहे वो भी गेमिंग के लिए. मतलब ओवरऑल सब लोग गेम में बहुत ज़्यादा आज एकदम डीप बहुत कॉन्सेंट्रेट कर रहे, नॉट ए स्पेसिफिक गेम बट गेम एक बहुत ज़्यादा डिस्ट्रैक्ट कर रहा है. ओके, बट देर आर सम गुड पॉइंट्स ऑल्सो, लाइक आप गूगल का भी अभी एडवर्टाइज देखते हो कि जो भी स्टूडेंट्स को डाउट है वो सिंपली वो बोल के तुरंत उनको आंसर मिल सकता है. तो ऑन द अदर साइड उसके बहुत सारे बेनिफिट्स भी हो सकते हैं कि जो भी तुरंत डाउट्स जो भी है वो उनको, यस एक्चुअली इट डिपेंड्स ऑन द स्टूडेंट्स एंड इट एक्चुअली डिपेंड्स ऑन द सराउंडिंग ऑल्सो. इफ द सराउंडिंग इज द फ्रेंड ग्रुप्स आर लाइक वो आर मैड फॉर गेम, द स्टूडेंट इज गोइंग टू मैड फॉर गेम ओनली. एंड इफ द सराउंडिंग इज लाइक दैट कि सब लोग को पढ़ना है तो वो नेचुरली वो उसका बेनिफिट लेगा. ओके, अगर मैं मेरी बात करूँ तो मैं 9th स्टैंडर्ड में था तब मैंने मेरा फेसबुक आईडी स्टार्ट किया था. मेरा फर्स्ट फेसबुक अकाउंट 9th स्टैंडर्ड में बना था. आज मेजर स्टूडेंट्स फेसबुक नहीं यूज़ करते होंगे बट दे आर यूजिंग इंस्टाग्राम. आज के टाइम पे ट्रेंडिंग में इंस्टाग्राम है कंपेरेटिवली देन फेसबुक. बट वेन आई वॉज इन 9th एट दैट टाइम फेसबुक वॉज वेरी न्यू फॉर मी एज वेल एज फॉर माई फ्रेंड ग्रुप. एंड वी क्रिएटेड एन आईडी एंड एट टाइम वी वर नॉट हैविंग फोन. वी यूज टू गो फॉर साइबर कैफे. साइबर कैफे आज दमन में बहुत ही रेयरली दिखाई देंगे क्योंकि सबके पास आज स्मार्टफोन है और वही सब कुछ काम कर लेता है. तो वी यूज टू गो इन साइबर कैफे एंड दैट यूज टू चार्ज 20 रुपीज़ पर हार. एंड वी यूज टू गो फॉर 1 hour. और सबसे पहले यही कि फेसबुक पे जाके लॉग इन करते और जो भी ऑनलाइन दिखते सबको हाय हेलो ऐसा होता था. एक क्रेज होता था चैट करने का कि ऑनलाइन सब कुछ नया था. तो एज आई ऑल्सो फील दैट दैट वॉज ए मेजर डिस्ट्रैक्शन ऑफ माई लाइफ. ओके, एक टाइम सपोज मैं जाकर तो आई वॉज यूज टू थिंक दैट कि वापस कब मैं जाऊँगा साइबर कैफे और कब मैं मेरा फेसबुक ओपन करूँगा. तो माइंड में हमेशा ये चलता रहता था. ओके, 9th 10th. बट लेटर ऑन व्हेन आई गॉट ओल्डर एंड आई रीच्ड कॉलेज तब रियलाइज हुआ कि नहीं, ये सब कुछ एक शॉर्ट टर्म हैप्पीनेस था जिसने मेरा लॉन्ग टर्म शायद कहीं ना कहीं पे डिस्ट्रॉय किया है, जिसने कहीं ना कहीं पे मुझे डिस्ट्रैक्ट किया है. जो मैं बेटर परफॉर्म कर सकता था वो शायद नहीं कर पाया, इससे बेटर मैं कुछ कर सकता था बट मैं कहीं ना कहीं पे डिस्ट्रैक्ट हो गया. सो बट आज के टाइम पे फोन इज़ वेरी कॉमन फॉर एवरीवन. फ़ोन आज एक न्यूबॉर्न बेबी होता है तो डायरेक्टली जब वो रोने लगे तो पेरेंट्स उनको फ़ोन दे देते और वो फ़ोन बच्चे को स्टार्टिंग से ही बहुत कॉमन हो जाता है. माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ फॉर अंश. अंश, डू यू रिमेंबर दैट इन क्लास 10th देर वॉज ए चैप्टर इन सोशल साइंस अबाउट ह्यूमन डेवलपमेंट, राइट? डू यू रिमेंबर वॉट वॉज अ रैंक इन ह्यूमन डेवलपमेंट? 130 in 2015. Okay, in 2015 this was 130th. Do you remember that which country is having first rank? Norway. Yes, correct. It is Norway is ranking first. So now you are the youth of this country. You are going to take so many responsibilities in the future. Now, according to you, what changes we should make in our Indian system so that our ranks in this human development index rises and we
become better, our country becomes better. According to you, what are the changes you want to make in the society? I think youth is the future of the country. तो सबसे पहले जो विलेज है, जो रूरल एरियाज़ हैं, वहाँ पे अवेयरनेस क्रिएट करनी चाहिए एजुकेशन के लिए, क्योंकि एजुकेशन होगा तो ही हमारे जो यूथ हैं वो आगे बढ़ेंगे और कंट्री का डेवलपमेंट होगा. इसलिए एजुकेशन इज़ द मेजर पार्ट. एंड जैसा कि अंश ने कहा कि एजुकेशन में भी थोड़ा चेंजेस आना चाहिए और अवेयरनेस फैलाना चाहिए. अभी बहुत सारे अनएजुकेटेड लेबर्स है इंडिया में, बहुत सारे अनएजुकेटेड लोग भी है जिन्हें मतलब काम नहीं मिलता, वो लेबर वर्क करते हैं. उन्हें गवर्नमेंट को कोई ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए जिस वो लेबर्स को ट्रेन करे, थोड़े अच्छे बनाए और मतलब उनका वो डेवलपमेंट हो, स्किल्स हो, मतलब कुछ अच्छा काम कर सके वो जो भी कर रहे उसको, ताकि उनकी मतलब सैलरी भी बढ़े और उनका भी डेवलपमेंट हो. ओके, मेरा क्वेश्चन ये है कि एजुकेशन सिस्टम में आप क्या चेंजेस करना चाहते हो? भूमिका, आप बोलो कुछ. Major change that I would like to take in this education system is that giving importance to practical knowledge more than theoretical knowledge. रट के तो कोई भी लिख सकता है, but practically the student should have the knowledge. Okay. He should know how to work practically. He could write the theory of 2-3 pages, but he could not practice it practically. Could perform it practically. So the priority should be given to the practical knowledge. Okay, that is very common. We have experienced this in our childhood time only. Like everyone knows how to ride a bicycle. Before riding bicycle for the first time, the parents or whoever is teaching us the bicycle will say ke kuch nahi yaar, baithna hai, aise handle ko pakadna hai aur pedal marna hai, aa jayega. वो थियोरी आपने समझ लिया कि हाँ कुछ नहीं बैठना है और पैडल मारना है, वो थियोरी हो गया. मगर जब आप प्रैक्टिकली करने जाओगे, आप एक बार में नहीं सीखने वाले, आप गिरोगे और उसके बाद ही सीखोगे. सो दैट एग्जांपल्स गिव अस द नॉलेज दैट प्रैक्टिकल नॉलेज इज मच मोर इम्पॉर्टेंट देन थियोरेटिकल नॉलेज. सो यू से यू आर सेइंग दैट के एजुकेशन सिस्टम में थोड़ा प्रैक्टिकल नॉलेज ज़्यादा होना चाहिए. ओके, सो भूमिका, माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू यू दैट what is your motivation for study? Like studying continuously sometimes gets so much boring and you totally get fed up. As a natural tendency of a student's mind is that ki bahut der tak pad ke fed up ho jate hain aur ekdam sab kuch negative ho raha hota hai atmosphere mein. Okay, aisa nahi ki har time pe positive hi ho raha ho, hum soche kitna bhi ki positive ho magar negative cheeze bhi hamare surrounding mein hoti rehti. So ऐसे टाइम पे आपको क्या मोटिवेट करता है कि आप जो आपका स्टडी है उसे प्रॉपरली कंटिन्यूसली उस पर फोकस करके कंटिन्यू करें? वी शुड बी क्लियर टू आवर गोल्स दैट यस आई हैव टू अचीव इट. वी शुड सेट टारगेट्स दैट आई हैव टू फर्स्ट आई विल क्लियर दिस एंड ऑल दिस मींस माइलस्टोन्स टू आवर डेस्टिनी. देयर शुड बी टारगेट विद टाइम दैट इन दिस टाइम लिमिट आई हैव टू डू इट ओनली, अदरवाइज जो कल होने वाला वो शायद एक हफ्ते में होगा, राइट? यस. फिर आपने बोला वैसे मतलब हर बार पॉजिटिव थिंकिंग नहीं आती है, कभी कभी मतलब डाउन फील होता है कि नहीं बस अभी नहीं पढ़ना है, बस हो गया. कभी कभी बुक की जो साइज है वो देख के लगता है बस नहीं पढ़ना है, खोलनी ही नहीं है. ओके, बट मतलब मोटिवेशन के लिए ना वो ऐसे थोड़ा मेडिटेट 5 मिनट्स आइज क्लोज करें ना, तो सब मतलब अच्छा अच्छा सोचना, सब अच्छे थॉट्स. मतलब नेगेटिविटी तो आती ही है, नेगेटिविटी तो रहती है माइंड में, बट इट्स डिपेंड अपॉन अस दैट वी शुड थिंक पॉजिटिव. सो वी फील पॉजिटिव फॉर दैट, वी फील मोटिवेटेड फॉर दैट. ओके, एंड वी शुड ऑलवेज मीन्स थिंक अबाउट व्हाट वी हैव टू डू एंड मीन्स वी शुड नॉट थिंक अबाउट द ऑब्स्टेकल्स दैट आर कमिंग टू आवर वे, but we should think about that results, what results will get. Okay, and what, how to pass that obstacle. Haan, obstacles. And there is always some reason to start something, right? And that reason is very strong that make us start something, to study or whatever it is. And remembering that point, whenever we feel low that, okay, no, I want to give up now, I don't want to start. Continue this. At that time, thinking about that why I started, motivates a lot that night to achieve this goal. I started this and I have to complete this. Means we should think that kitna proud feel hoga hum log ko tab wo achieve karke. Yes, kitna
कितना प्राउड फील होगा वो, तो वो प्राउड फील ऑटोमेटिक, मतलब वो जो फ्यूचर वाली प्राउड फील है ना, वो ऑटोमेटिक अभी प्रेजेंट में मोटिवेट कर देगी। एकदम इमेजिनेशन होता है कि हाँ आफ्टर दिस गोल अचीवमेंट ये होने वाला, चल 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 पढ़ते तो वापस से मोटिवेट हो जाते। ओके ओके फाइन, थैंक यू भूमिका। माई नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू अंश। माई क्वेश्चन इज दैट अपार्ट फ्रॉम स्टडीज, ओके, वॉट एक्स्ट्रा थिंग्स शुड बी एडेड इन आवर करिक्यूलम फॉर द वेलबींग ऑफ द स्टूडेंट? लाइक वी आर स्टडिंग साइंस, मैथ, सोशल, इंग्लिश, गुजराती, हिंदी, डिफरेंट डिफरेंट सब्जेक्ट्स आर देयर, यू आर स्टडिंग कंप्यूटर, बट नाउ दिस इज 21st सेंचुरी एंड देर इज सो मच कॉम्पिटिशन इन द वर्ल्ड गोइंग ऑन राइट नाउ, सो लाइक वॉट एक्स्ट्रा थिंग्स शुड बी एडेड इन द स्कूल सब्जेक्ट बाय द स्कूल फॉर द वेलबींग ऑफ द स्टूडेंट्स, दैट इज समथिंग एवरी चाइल्ड शुड लर्न। हाँ, क्या हमारे स्कूल में, मतलब जो करिकुलम उसमें सेकुलरिज्म को भी इम्पोर्टेंस देना चाहिए, जिससे उनको पता चले कि हमें एक ही धर्म को इम्पोर्टेंस नहीं देना है, जितने भी हमारे कंट्री में धर्म है सबको इम्पोर्टेंस देना। तो उनको स्कूल में मेडिटेशन भी करवाना चाहिए क्योंकि उससे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा, तो सिर्फ पढ़ाई छोड़ के और भी बाकी चीज़ें वो कर सकते हैं क्योंकि कॉन्सेंट्रेशन इज़ मोर इम्पॉर्टेंट कोई भी चीज़ करने के लिए। और दूसरा, उनको ऐसे गेम्स खिलवाने चाहिए जिससे उनका माइंड सेट रहे, अच्छे से परफॉर्म करें, जैसे कि चेस। ओके, चेस। एंड चेस में आपको जो थिंकिंग एबिलिटी है वो जो पर्सन की राइज होती है, वो सोचेगा किस तरह से आगे स्टेप लें, सोचने की एबिलिटी उनकी बढ़े। और आपके अकॉर्डिंग जो मेडिटेशन है वो एक कंपलसरी रूटीन होना चाहिए स्कूल में, कि वो कंपलसरी हो, जैसे कि प्रेयर होता है उसी के साथ साथ मेडिटेशन भी, क्योंकि उससे स्टूडेंट फिजिकली और मेंटली दोनों तरफ से रेडी। ओके, यस। और मेडिटेशन करने से जो कंसंट्रेशन एबिलिटी है, फोकस करने की जो एबिलिटी, वो राइज होती है, जो हर एक फील्ड में उसे यूज़फुल होगी। हर एक फील्ड, जो भी वो पढ़ाई करे या कोई भी एक्टिविटी करे उसमें वो प्रॉपर फोकस कर पाएगा। ओके, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू कुश। कुश, व्हाट वाज योर रूटीन इन द पेंडेमिक? लाइक व्हेन स्कूल्स वर ऑफलाइन, तब एक रूटीन होता था कि मॉर्निंग सुबह उठ के तुरंत रेडी होकर स्कूल जाना है, स्कूल में स्टडी करके बाद में लंच करके ट्यूशन जाना है, या फिर शाम को इवनिंग में खेलना है स्टूडेंट्स के टाइम पे। तो ये सब आपका ऑफलाइन नॉर्मल रूटीन था, बट अब जब ऑनलाइन हो चुका है आपको स्कूल में नहीं जाना है, ऑफलाइन घर पर ही पढ़ना है, तो व्हाट वॉज योर रूटीन एट दैट टाइम? माई रूटीन वॉज, देर वॉज एट 8 o'clock माई ट्यूशन वॉज ऑनलाइन ट्यूशन, सो आई वोक अप एट 7:30 एंड आई वॉज लाइंग ऑन बेड एंड विथ माई फोन एंड वन नोटबुक। एट 9 o'clock द लाइव क्लास वॉज एंडेड एंड आई वॉज गो टू ईट ब्रेकफास्ट एंड फिर वापस मैं अपने रूम में आ जाता था। एंड पूरा दिन घर में ही था तो हम बोर फील करते थे, तो फिर घर में ही फैमिली पर, उससे फ़ायदा होता था कि फैमिली के साथ टाइम ज़्यादा स्पेंड होता था। ओके, थैंक यू सो मच कुश। माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ टू हिमांशु। इट इज़ ए पर्टिकुलर क्वेश्चन फॉर हिमांशु। हिमांशु, आई नो दैट यू आल्सो हेल्प योर फादर इन योर फैमिली बिजनेस, लाइक यू गो फॉर वीडियोग्राफी, यू आल्सो डू वीडियो एडिटिंग, एंड दिस इज़ समथिंग वॉट आई हैव ऑल्सो फेस्ड फ्रॉम अ वेरी अर्ली एज। व्हेन आई वॉज इन 10th एंड आई पास्ड माई 10th, आई ऑल्सो स्टार्टेड वर्किंग पार्ट टाइम, ओके, विद स्टडी आई ऑल्सो डू पार्ट टाइम वर्क इन एट डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस। सो लाइक हाउ डू यू, ऑल्सो एंड दिस इज़ वॉट आई हैव ऑल्सो एक्सपीरियंस फ्रॉम when I was in school, I also used to do part-time job, as well as when I was in school, as well as I was in college, I have continued my part-time job till now, I am working always. So it was, yes, difficult for me to manage both the places, the workplace as well as to study also. How do you manage this thing? Like, you are very good in study, like you are very good as I was good in my study in class 10th, you are much better than that. So how do you manage this, both the things like working as well as studying? First of all, thanks for your compliment. जैसे मेरे को अभी free time मिलता है तो मैं editing कर लेता हूँ और पापा को help कर देता हूँ थोड़ी बहुत, जब उन्हें ज़रूरत होती है तब मैं उनकी help करता हूँ। और अगर priority की बात करें तो first priority तो study ही है, वो भी नहीं चाहते कि मैं मतलब study को हटाऊँ और ये करूँ। वो
हाँ, फिर मैं फ्री होता हूँ तब वो कर लेता हूँ और बाकी स्टडी चलती रहती है। ओके ओके हिमांशु, थैंक यू। माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज टू कुश एंड द क्वेश्चन इज दैट कि व्हाट इज द इम्पोर्टेंस ऑफ पेरेंट्स फॉर द ग्रोथ ऑफ चाइल्ड। पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा रोल है बच्चों की ग्रोथ में, क्योंकि उनसे ही उनको संस्कार मिलते, मोटिवेट मिलता है और सब करने की प्रेरणा ज़्यादातर पापा या फिर मम्मी से ही मिलती है। बच्चे की ग्रोथ के लिए तो पेरेंट्स का ही सबसे बड़ा रोल है, मेजर रोल है उनका। वो जैसा एटमोसफियर रखेंगे वैसे ही बच्चे, मतलब उनकी ग्रोथ होगी, मेंटल ग्रोथ होगी। जैसे अगर पापा डांट रहे किसी को या फिर ऐसा थोड़े रूड है तो बच्चे भी वैसे ही बड़े होते हैं, वो भी थोड़े रूड रहते हैं और थोड़े ऐसा गुस्सा वाले होते हैं, तो उनका तो बहुत बड़ा मेजर रोल है। द सेम क्वेश्चन गोज टू यू भूमिका, व्हाट वुड यू लाइक टू से अबाउट दिस? अबाउट दिस टॉपिक आई वुड लाइक टू से दैट पेरेंट्स रियली प्ले एन वेरी इंपॉर्टेंट रोल इन द ग्रोथ ऑफ द चाइल्ड, क्योंकि बचपन से पेरेंट्स ही दो जो रहते हैं, जो अपने बच्चे के साथ रहते हैं, उनको मतलब गुड मैनर्स बैड मैनर्स, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, फिर जब बच्चे बड़े हो जाते तो मतलब सोसाइटी के बारे में उनको देते, थोड़ा नॉलेज देते कि सोसाइटी में क्या थिंकिंग्स है, सब जो ऑर्थोडॉक्सी चल रही है उसके बारे में उनको बताते, फिर उनको थोड़ा मोटिवेट करते हैं स्टडीज़ के बारे में कि मतलब वो जो मेरिट्स है स्टडीज़ के, एडवांटेजेस, वो सब उनको बताते, इसलिए फिर वो बच्चे जो है वो मोटिवेट हो जाते हैं पेरेंट्स की बातों से। कभी कभी वो डीमोटिवेट फील करते हैं, जैसे डॉटर का ज़्यादा इंटरेक्शन अपने फादर के साथ होता है तो वो अपना जो डाउननेस है, जो डीमोटिवेशन है, वो अपने फादर के साथ शेयर करती है, तो फादर भी बताते हैं, फिर फादर उनके फील्ड के मतलब वो जो एक्सपीरियंस उन्होंने, क्योंकि पेरेंट्स भी हम लोग के एज से सब जाते ही है, yes. तो वो उन्होंने भी ये एज, मतलब ये एज तो सबकी आती है, तो मतलब फादर अपनी डॉटर को बताते कि हाँ आई ऑल्सो यूज़ टू फील सेम, बट मैंने कर लिया, मतलब हो गया, मैं डीमोटिवेट होके मैंने गिव अप नहीं किया। और बॉयज़ ज़्यादातर अपने मदर से इंटरेक्ट होते तो वो अपनी फीलिंग सब मदर से शेयर करते, तो मदर्स अगर मदर हाउस वाइफ हो तो अपने घर के सब काम काज, मतलब मदर उनको बोलती है कि हाँ इतना काम होता है, लेकिन कभी डीमोटिवेट नहीं होते, कभी मैंने काम करना छोड़ा नहीं, कंटाला तो आता है लेकिन आई जस्ट कंटिन्यू। सो मतलब बच्चों को वो मोटिवेशन जो आता है ना वो पेरेंट्स से आता है, सो पेरेंट्स प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन मोटिवेटिंग देयर चाइल्ड। ओके, पेरेंट्स को प्रेशराइज भी नहीं करना चाहिए चिल्ड्रंस को कि उनको यही सब्जेक्ट चूज़ करना है, वो जो विलिंगनेस है उनकी जो सब्जेक्ट के लिए उनको वही चूज़ करना चाहिए, और उनको मोटिवेट करना चाहिए कि यही सब्जेक्ट लो, ऐसा नहीं, क्योंकि हमारी कंट्री में ऐसे बहुत ऑर्थोडॉक्स थिंकिंग है कि पढ़ाई में अच्छा तो उसको साइंस ही लेना है, पर नहीं, अगर वो कोई और जॉब करना चाहता है, फॉर एग्जाम्पल लाइक यू वॉन्ट टू बिकम एन बैंकर और न्यूज़ रिपोर्टर, हाँ, तो उसके लिए ऐसा ज़रूरी नहीं कि साइंस ही लें, उसको जो सब्जेक्ट पसंद है जिसमें इंटरेस्टेड है वो ले सकते हैं, तो पेरेंट्स को इस चीज़ में बहुत अच्छा, मतलब मेजर प्ले करते हैं रोल, तो इसलिए उनको कभी भी डीमोटिवेट नहीं करना चाहिए, उनको बोलना चाहिए कि जो आपको सब्जेक्ट पसंद है वही पढ़ो, तभी आप सक्सेसफुल होगे फ्यूचर में। अगर इंटरेस्ट होगा तो अच्छा कर ही लोगे, अगर इंटरेस्ट नहीं है तो नहीं कर पाओगे। और वैसे भी ऐसा अगर बच्चे अगर कोई वीक हो, कोई चाइल्ड वीक हो, तो पेरेंट्स का एक मेजर रोल बनता है कि उसे डीमोटिवेट ना करे, कि उसे किसी और बच्चे के साथ रिलेट ना करे, कंपेयर नहीं करे कि शर्मा जी के बेटे ने इतना मार्क्स लिया तो आप, तुम्हारा क्यों इतना मार्क्स नहीं आ रहा, क्योंकि सबकी एबिलिटी अलग अलग होती है और सबका पैटर्न अलग होता है। तारक मेहता बोल रहा हूँ, सॉरी, तारे ज़मीन पर तो देखी ही होगी सबने, तो तारे ज़मीन पर जैसे कि वो ईशान जो है उसको लेटर्स डांस करते हुए दिखाई दे रहे होते हैं, वो 3×9 क्या करता है, 3×9 पूरा प्लैनेट्स का कुछ अपना ही माइंड लगाता है और 3×9 से 3 करता है, गेस कुछ तो करता है, तो वो हर एक बच्चे की अलग अलग एबिलिटी होती है, बट इन द एंड हम देखते हैं उस मूवी में कि उसमें एक हिडन टैलेंट होता है, दैट इज पेंटिंग होता है, और उनको एक मेंटर मिलते हैं इन द फॉर्म ऑफ आमिर खान, राम जिनका नाम होता है मूवी में, जो उस हिडन टैलेंट को सबके सामने स्प्रेड करते हैं और वो बहुत ही
अच्छी मूवी है, राइट। पेरेंट्स को सर्च भी करना चाहिए कि उनके चाइल्ड के अंदर क्या हिडन टैलेंट है। जरूरी नहीं कि स्टडी के फील्ड में ही जाए, वो चाहे तो स्पोर्ट्स में जा सकते हैं, पेंटिंग में जा सकते हैं, किसी भी फील्ड में, तो उनको भी सर्च करना चाहिए। ऐसा जरूरी नहीं कि वो स्टडी में ही कुछ करें। यस, तो ये सभी जो पॉपुलेशन एक तो बहुत राइज हो रहा है, इसके साथ साथ कॉम्पिटिशन भी बहुत ज़्यादा राइज हो रहा है। तो इस केस में ऐसा नहीं है कि सिर्फ स्टडी का ही इम्पोर्टेंस है, कुछ और भी टैलेंट हो सकते हैं। शायद वो सिंगिंग में अच्छा हो, ओके, शायद वो डांसिंग में अच्छा हो, या बहुत सारे टैलेंट्स हैं, राइट, और उसमें उसको मोटिवेट करना चाहिए। माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज़ ए कॉमन क्वेश्चन दैट व्हाट डू यू फील अबाउट द कैंसलेशन ऑफ बोर्ड एग्ज़ाम। वॉज दैट ए करेक्ट डिसीजन मेड, और वॉट डू यू फील इफ द डिसीजन ऑल्सो मेड दैट कैंसलेशन तो हो ही चुका है अब, बट उसका इम्पैक्ट क्या होगा आप लोगों पे फ्यूचर में? क्या आप कोई प्रॉब्लम फेस कर सकते हो, या फिर जो भी आपका एक्सपीरियंस है, जो भी आपने प्रिपरेशन की थी वो प्रिपरेशन शायद आप शो नहीं कर पाए आपके एग्ज़ाम में, तो उस कैंसलेशन के बारे में आपके क्या कमेंट्स रहेंगे? द वेरी इमीडिएट मूवमेंट जब पता चला कि बहुत सारे कैंसल, ऑब्वियसली सबको खुशी होती है एग्ज़ाम कैंसिल होने की। फर्स्ट टाइम, द वेरी फर्स्ट टाइम बोर्ड एग्ज़ाम कैंसिल हो गए, सो एवरी वन वॉज हैप्पी। आई वॉज ऑल्सो लिटिल बिट हैप्पी, आई फील ग्लैड। हाँ, टेंशन जो था, एक प्रेशर बिल्डअप हुआ था, वो थोड़ा कम हो गया। प्रेशर को एक्चुअली सीटी हट गई। प्रेशर आपके माइंड में बहुत टाइम से जनरेटेड था, कि स्टार्टिंग से ही आपके था ही माइंड में, और सबको एक होप होता है कि मार्च में एग्जाम होती है, बट आपका मार्च का एग्जाम भी डिले होके मई तक था, तो आपके माइंड में वो होता है कि कब ये खत्म होगा और ये कब हम इसको पढ़ना, थोड़ा रिलैक्सेशन मिलेगा। पढ़ते हुए भी सब माइंड में वही, अभी 10 मई को एग्जाम है, 22 को खत्म होगी, 23 से फ्री। तो एग्ज़ाम कैंसिल हुई थी तो खुशी तो हुई थी, लेकिन इसका इम्पैक्ट बहुत गलत पड़ेगा सब जो चिल्ड्रन है इस बैच के, कोविड बैच के, क्योंकि वेरी फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस दैट क्वेश्चन पेपर्स कमिंग फ्रॉम आउटसाइड रेदर देन स्कूल। वी एक्सपीरियंस दैट पेपर्स आर कमिंग फ्रॉम आउटसाइड, सो हम लोग खुद को एनालाइज कर सकते हैं कि हाउ मच वी आर एबल टू आंसर, हाउ मच वी हैव वर्क हार्ड, हाउ इन वॉट वे वी हैव स्टडीड, वी कैन आंसर और नॉट। तो खुद की एनालिसिस है वो करने में रह गए हम लोग इस बार, क्योंकि अगर पेपर बोर्ड से आता, बाहर से आता, तो हम लोग अपना लेवल कितना लेवल है और कितना करना चाहिए हम लोग को, और हम लोग को एक एक्सपीरियंस भी मिलता फर्स्ट टाइम बाहर से पेपर आया, तो एक्सपीरियंस मिलता कि हाँ कैसे टाइप्स के क्वेश्चन है। सो हम लोग ट्वेल्थ के लिए भी पहले से ही प्रिपेयर हो जाते, मतलब ट्वेल्थ में हम लोग को ऐसा सब कुछ न्यू नहीं लगता, लगता कि हाँ एक्सपीरियंस होता। तो मतलब ये इम्पैक्ट है कि अभी जो कोविड बैच के हैं टेंथ वाले, उनको ये एक्सपीरियंस नहीं होगा, सो फर्स्ट टाइम ट्वेल्थ में हम लोग फर्स्ट टाइम ये सब एक्सपीरियंस करेंगे, तो ट्वेल्थ में ट्वेल्थ तक खत्म हो जाए लेकिन अगर ट्वेल्थ में हुई बोर्ड्स तो सब न्यू लगेगा, कभी एक्सपीरियंस ही नहीं किया है बाहर से पेपर, तो सब क्वेश्चंस और ट्वेल्थ का सिलेबस तो बहुत वास्ट होता है, तो थोड़े बहुत डिफिकल्टीज तो फेस होंगे एग्जाम देने। ओके, दूसरी बात ये कि बोर्ड एग्ज़ाम को हम बोर्ड एग्ज़ाम इसलिए कहते हैं क्योंकि ये जो पेपर होता है वो बोर्ड के थ्रू प्रिपेयर होकर आता है, वो बोर्ड हमारे स्कूल में नहीं प्रिपेयर होता क्वेश्चन पेपर, दैट कम्स फ्रॉम डायरेक्टली फ्रॉम द बोर्ड। तो यस, जैसे भूमिका ने कहा, एनालाइज जो खुद को कर पाते वो नहीं कर पाएंगे कि क्या आपका लेवल है, कि कितना आपने प्रिपरेशन किया था और कितना आप करेक्ट कर सकते थे, तो वो मिस हो चुका है डेफिनेटली। माई क्वेश्चन इज अ जनरल क्वेश्चन नाउ दैट इन पेंडेमिक यू गॉट मोर टाइम, ओके, स्कूल्स नहीं जाना था, घर पे आप फैमिली के साथ थे, सो आप में से किसी ने भी कोई आपके अंदर का हिडन टैलेंट को डिस्कवर किया, जो मतलब आप पहले नहीं करते थे मगर आपने कुछ डिस्कवर किया कि नहीं मैं ये कुछ कर सकता हूँ, और वो कुछ नया था आपके लिए, कोई हिडन टैलेंट जो आपने डिस्कवर किया हो? मैंने लेफ्ट हैंड से राइटिंग स्टार्ट की थी। बोलो। फ्रॉम 4th of July I discovered my new talent, जो मैंने अपने indominant hand से लिखना start किया था, right hand से तो मैं लिखती हूँ, but I started to write with my left hand. Oh my god, it is very difficult, even I have tried and it is
very difficult for me. It was initially it was very hard to hold the pen even in the indominant hand, but I tried and it was going well. My left hand handwriting also improved. It was going to similar to my dominant hand handwriting. Okay. And I showed to you. Yes. You was like what? Yeah. So I informed you that ye meri left hand ki handwriting hai. So oh, ye left hand ki handwriting. You was yes, like, I was shocked. Not even able to see any differences between the yes. handwriting. It was similar to your right hand. Yes. So I started to write with my indominant hand. It's very good. Very nice. Practiced one paragraph daily. I used to write in the evening in my diary. So I practiced minimum 300 to 400 pages. I have oh written my God. Per day. No. Sorry. Per day. Okay. So are you continuing with that or you stopped no, writing with left hand? I stopped when school all that started and then boards pressure. So I stopped that. Okay, but if you have an option to write, you can write it now. Okay, that's good. Okay, Kumika, I know that you continued your school in Daman from 8th standard, I guess. Mm-hmm. Where were you before Daman? Before Daman, I was in my state, Maharashtra, Mumbai side. Okay. National English School, Gurus. What is the name of the school? National English School. National English School. Okay. Are you all from Daman only, like from the beginning only, you all have studied in Daman only? Like here in between myself, I have also started my education from Mumbai, then I shifted to Daman, and I have seen differences between the system which goes there and here. But I have studied till first standard, okay? I have did senior KG and first in Mumbai and then I shifted to Daman. So at that early age, I didn't recognize, I don't remember everything what happened there. But you have studied till 7th. So you must have seen the major difference. Are there any differences that you observed in the education system there and here? Yes, I have observed. I have I have noticed the level of syllabus we have. In Daman, we have quite easy syllabus compared to that of Maharashtra. Okay. Because I think what I studied in 6th was here in 8th. Achha, alright. So the difficulty level was high there. Okay, this is what I have also felt in my early childhood time, that the system of education in Maharashtra, in Mumbai, I have studied in Holy Cross High School, which is in Kurla, Mumbai, senior KG and first. And I have seen that what I learned there in first class, that was taught me here in 3rd or 4th. Okay, so that is what I have also felt. But that creates a lot of difference between the students. The level of education is different. So don't you think that there should be a system where every student of the country gets same education? There should be no difference in between that. This state board, there should be common. Syllabus. Also, one point is there in entrance exams, the percentile rank means the selection is done on the basis of caste. OBC should get 40 percentile, then other caste should get 50 percentile. So this discrimination we don't want. Want everybody should be equal, treated equal. Okay. So the children will not, means they would not think that uski ye caste thi, to ye caste ke hisab se usko mil gaya. Agar ye children ko zyada marks hai wo children se, to waise entrance NEET mein dekha jaye to OBC ke liye I think 40-45 percentile chahiye. Means up to 113 to 147 out of 720 to marks. Just cut off marks. Okay. और other cast के लिए वो 50 percentile है, मतलब ज़्यादा marks उनको score करना पड़ेगा. So we don't want this discrimination. Every children should be treated equally. Yes. Sir, I would like to say something on. I would like to say on speaking English. Speaking in English. It should be a rule. It should be a rule in school that students should speak in English only, so that it become very normal for them to speak in English. As now the English has become international language. If we go outside our country or anywhere we go, English is must. You should know English to communicate with others.
अगर आपको इंग्लिश ही नहीं आती तो फिर आप कम्युनिकेट नहीं कर पाओगे किसी के साथ और मुसीबत में पड़ जाओगे आप ऐसा। तो ये ऐसा स्कूल में स्टार्टिंग से ही होना चाहिए कि सब स्टूडेंट्स इंग्लिश ही बोले, भले स्टार्टिंग में थोड़ी उनको मतलब प्रॉब्लम्स आएगी चलेगा, पर फिर बाद में उनके लिए अच्छा हो जाएगा, मतलब ये उनके लिए लॉन्ग टर्म के लिए उनके लिए अच्छा है सब। यू मेक द हैबिट ऑफ दिस स्पीकिंग इन इंग्लिश, ओके, पीपल विल लाफ, यू विल फील शाय सम डेज, बट इट एज इट विल बिकम नॉर्मल यू विल फाइंड योर सेल्फ दैट यस माई कम्युनिकेशन इज गेटिंग बेटर नाउडेज, ओके, द स्पीड ऑफ स्पीकिंग इज गेटिंग बेटर नाउडेज, ओके, एंड what will help you in doing this is watching English movies with subtitles, like what they are saying, and we have to read it also. Also, you must be listening to English songs also. Motivational speeches. Also, English songs helps a lot. English songs, you have to read the lyrics of the song with the ongoing song. Try to sing it. That will improve the pronunciation as well as the vocabulary skill. Sorry? Talking speed. You don't will have to think about a word to speak. Directly it will come automatically and you will speak. So that, you know, because you are currently in 11th standard, you will pass 12th, you will do your graduation and you will go for interview anywhere, the most probably it is a chance that you will be asked question in English. Okay? And if you hesitate in answering, there is a trouble for you, for your job. Okay, every student should be taught to how to build the confidence and to speak in front of everyone, because in the end we all are human, we make mistakes, it is acceptable, but with mistakes only what we learn. Okay, we make mistakes, we remember what is the mistake and we don't repeat it. Okay, so from the very beginning only it should be taught in school that how to speak in front of everyone, how to build up the confidence. What else? आप लोग कुछ कमेंट करना तो कर सकते हो। लॉकडाउन में कैसा टाइम स्पेंड किया फैमिली के साथ? हाँ, माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज अ कॉमन क्वेश्चन एंड दैट क्वेश्चन इज इन लॉकडाउन यू गॉट लॉट ऑफ टाइम एंड यू फॉर मेनी डेज वी स्पेंड आवर डेज एट होम, हाउ वाज योर एक्सपीरियंस टू स्पेंड टाइम विद योर फैमिली? आई थॉट हिमांशु इज हैविंग अ रेडी आंसर, दैट इज व्हाई ही सेड यस यस यस। we used to play games, especially the Ludo. हाँ, Ludo and carrom board. अच्छा। All the family with, हाँ, सब साथ में रह के खेलते थे, फिर और movies देखते थे सब साथ में, और उस time पे कुछ tension थी नहीं वैसे, क्योंकि सब lockdown था और schools भी बंद थे, तो पापा भी फ्री, मम्मी भी फ्री, सब साथ में खेलते। ऐसा कभी हुआ ही नहीं था कि इतना सब एक साथ फ्री मिले, कभी कोई फ्री हो तो कोई बिजी हो जाता, मगर ये टाइम पीरियड ऐसा था कि सब फ्री हो के बैठते थे। यस, सब ने लूडो खेला, कैरम खेला। इनिशियली जब लॉकडाउन हुआ था तो हम लोग के 9th के एग्ज़ाम आ रहे थे नियर बाय, लेकिन बाद में पता चला कि एग्ज़ाम भी कैंसिल हो गए, 10th चालू होने कभी कोई चांस नहीं था, क्योंकि इनिशियल स्टेज थी कोविड की, सब अवेयरनेस चालू था, सब क्लोज डाउन हो गया था, टोटली लॉकडाउन, मम्मी घर पे, पापा घर पे, मैं भी घर पे, सब घर पे, स्टडी की भी टेंशन नहीं, पापा भी एकदम फ्री होके घर पे थे, मम्मी को थे घर पे काम, लेकिन पापा मैं बैठ जाते थे तो मम्मी भी हम लोग के साथ बैठ जाती थी। दोपहर को 1 बजे से, हाँ, 1 बजे खाना वाना सब खा के मम्मी अपना सब काम करके हम लोग बैठ जाते थे टीवी के सामने, क्राइम पेट्रोल, वेरी सीरियस सीन, पूरा घर साइलेंट है, सब टीवी देख रहे, एकदम सस्पेंस में टीवी देख रहे। गेम वो सब तो नहीं ट्राई किया, लूडो कैरम ये सब नहीं ट्राई किया, लेकिन क्राइम पेट्रोल के जितने भी एपिसोड होंगे ना सारे देखे, पूरे सारे देखे। ऐसा हमारे घर पे तारक मेहता चला। अरे रामायण, हाँ, धार्मिक, हाँ, इवन मैंने भी रामायण देखा, उससे पहले मैंने नहीं देखा था, सभी लॉकडाउन में ही रामायण देखा और काफ़ी कुछ सीखने मिला उसमें कि किस तरह से, मतलब वो भले भगवान थे फिर भी उनको कितना डिफिकल्टी फेस करना पड़ा, एंड इट मेक्स दैट की डिफिकल्टी सबकी लाइफ में आता है। यस भूमिका, हमको जब थोड़ी इवनिंग कम धूप रहती थी तब सब बाहर निकलते थे,
सब नेबर्स भी सब साथ में, क्योंकि सब घर पे ही थे तो सब एक साथ मिल के सब जो मीटिंग चलती थी एकदम माइंड फ्रेश कर रहे थे माइंड मतलब उतने जो इनिशियल स्टेज था ना कोविड का, उसमें माइंड पूरा फ्रेश हो गया था जो हम लोग इतने सालों से पढ़ते आ रहे थे। खाली 2 महीने का वैकेशन, उसमें भी कभी पापा बिजी, मम्मी को घर से घर के कामों से टाइम नहीं मिलता था, लेकिन अभी सब घर पे ही थे तो मम्मी ने भी अपना टाइम बना लिया हमारे साथ, तो फैमिली के साथ टाइम स्पेंड हुआ तो माइंड पूरा फ्रेश हो गया। ओके, एक रिफ्रेशमेंट मोड था पूरा लॉकडाउन सबके लिए। यस, हिमांशु आप कुछ कहना चाहते हो रामायण के बारे में? रामायण से आपने क्या सीखा लॉकडाउन में रामायण देख के? जैसे कि आपने बोला सर कि आपने भी पहले रामायण नहीं देखी थी, हमने भी कभी पहले नहीं देखी थी, पर उसी टाइम पहली बार देखी। सब पूरे फैमिली मेंबर्स जितने भी घर में रहते थे सब 7 बजे रेडी हो जाते थे रामायण देखने के लिए, डिनर डिनर करके जल्दी खाना खा के फिर सब रेडी हो जाते थे कि कब रामायण स्टार्ट हो। फिर रामायण स्टार्ट करते थे, रामायण ख़त्म होती थी, फिर रोज़ देखते थे। ऐसे जब लॉकडाउन आया तो मतलब बहुत नेगेटिविटी, नकारात्मक सोचे सबके आने लगे, और उस टाइम पे जब रामायण चालू हुआ तो हम मतलब सबके पास ऐसे पॉजिटिविटी बढ़ गई। उन लोग ने सोचा कि ये जो दुख का समय है, जो भी डिफ़िकल्टीज है, एक ना एक दिन चली जाएगी, वो ठीक हो जाएगा सब कुछ। क्योंकि रामायण में देख के हमें ये सीखने को मिला कि कैसे दुख आएगा तो उसको कैसे, हमें ऑब्स्टिकल्स बहुत सारे आएंगे हमारी लाइफ में पर कैसे उससे डील करना हमें, वो हमें रामायण ने सीखा। ऐसे टाइम पे उसने भी बहुत सारी पॉजिटिविटी फैलाई। माई क्वेश्चन इज़ ए जनरल क्वेश्चन नाउ दैट वी ऑल हैव एक्सपीरियंस 2 time phase, 1 time phase वेर आर शेड्यूल इज सो बिजी, स्कूल, ट्यूशन एंड रेगुलर वर्क दैट हैज़ टू बी डन, एंड एक दूसरा फेज जिसमें हमने लॉकडाउन में जो टाइम स्पेंड किया पूरा टाइम फ्री, ओके, बहुत ही लिमिटेड वर्क रहता था और हमने ज़्यादा मतलब फ्री रहते थे, राइट? सो वॉट इज द, क्या कैसे आप कंपेयर करोगे टाइम पीरियड को? लॉकडाउन में मैंने सबसे ज़्यादा मिस किया था वो संडे का मज़ा, संडे का मज़ा ही चला गया था कि रोज़ संडे मिल रहा है। हाँ, वो एक होता है कि जब मंडे आता है तब होता है कि कब संडे आएगा, कब संडे आएगा, मगर संडे, यस। अरे वही अभी 2-3 दिन पहले भी मैं यही सोच रहा था कि अभी कब स्कूल स्टार्ट हो तो फिर हमें वापस मतलब ऐसा अच्छा संडे वाला वो मज़ा, एक अलग ही वेट होता है संडे। अकॉर्डिंग टू ऑल ऑफ यू, हाउ ए टीचर शुड बी, व्हाट क्वालिटी ए टीचर शुड हैव? टीचर है ना वो स्टूडेंट्स के साथ थोड़े फ्रेंडली नेचर टाइप रहने चाहिए, पूरे 3 इडियट्स के जो वो है, क्या नाम था, सर्किट ना, सर्किट, यस सर्किट, वैसे पूरे स्ट्रिक्ट ना होने चाहिए, थोड़े फ्रेंडली नेचर के साथ, मतलब वायरस वायरस मतलब जो टीचर्स है वो स्टूडेंट्स के साथ उनका जो कम्युनिकेशन है वो फ्रेंडली होना चाहिए, तो मतलब स्टूडेंट्स को कभी कोई डाउट पूछने में हेस्टिटेशन नहीं होती, उन लोग फ्रीली अपने टीचर के टीचर को कुछ भी पूछ सकते, क्योंकि कभी कभी स्ट्रिक्ट टीचर रहता है तो जो थोड़े वीक स्टूडेंट होते हैं या फिर जिनकी एबिलिटी थोड़ी कम होते हैं वो डर जाते हैं कि अगर ये मैंने पूछा और मिस ने मेरे को डांटा तो मतलब फ्रेंडली नेचर हो तो सब अपने अपने डाउट्स पूछ सकते हैं, नॉट रिलेटेड टू स्टडीज बट ऑल्सो रिलेटेड टू आवर एनवायरनमेंट, आवर सोसाइटी एंड ऑल दैट। ओके, ये कुछ मैंने भी फेस किया है मेरे स्कूल के टाइम पे कि टीचर्स अगर बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो तो ऑब्वियसली अगर एक नॉर्मल डाउट भी है तो पूछने में एक टाइम पर सोचेंगे कि पूछूँ या ना पूछूँ, ओके, तो ये सबसे पहले क्लियर होना चाहिए कि अगर स्टूडेंट के माइंड में डाउट आ रहा है तो वो डाउट पूछे, एटलीस्ट वो टीचर से पूछे, आंसर मिले ना मिले वो दूसरी बात है, मगर एटलीस्ट डाउट्स को दबाना नहीं, डाउट्स को पूछना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसी के साथ साथ एक स्ट्रिक्टनेस भी होना चाहिए कि एकदम आउट ऑफ कंट्रोल ना चले जाए, और भी होना चाहिए बैलेंस, दोनों भी स्ट्रिक्ट, एकदम ज्यादा स्ट्रिक्ट भी नहीं, एकदम ज्यादा फ्रेंडली भी नहीं। ओके, हाँ, ओके, सो हियर वी आर नाउ मूविंग टुवर्ड्स द एंड ऑफ दिस पॉडकास्ट। आई वुड लाइक टू थैंक ईच वन ऑफ यू टू बी प्रेजेंट ऑन दिस शो, टू शेयर योर टाइम विद मी एंड टू हैव अ ग्रेट डिस्कशन। आई होप the viewers who have watched this video have enjoyed watching it. Thank you.